देखिए, हिंदुस्तान के साथ ही पाकिस्तान में भी इस वक्त बिपरजॉय तूफान से बुरा हाल है। कराची में आंधी तूफान के साथ तेज बारिश शुरू हो गई है। कई इलाकों में तेज बारिश हो रही है और आंधी तूफान भी जारी है कराची में। इस वक्त की ये बड़ी खबर, तस्वीरें भी आपको हम दिखा रहे हैं कराची में किस तरह से भारी बारिश और आंधी तूफान, तेज रफ्तार से हवाएं चलती हुई कराची की ताजा तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं। तो महा तूफान की महा कवरेज एबीपी न्यूज पर आगे भी जारी रहेगी।